व्रत में लोग या तो साबूदाना की खिचड़ी बनाते हैं या फिर खीर, लेकिन आज मैं बनाने जा रही हूँ साबूदाना के पराठे जो बहुत ही टेस्टी लगते हैं। सबसे पहले तो साबूदानों को एक पैन में ड्राई रोस्ट कर लेंगे। देन इसका एक फाइन पाउडर बनाना है, एकदम आटे की तरह। इसे एक बाउल में ट्रांसफर करके इसमें 2 बॉयल आलू को कद्दूकस करके डालना है। ग्रीन चिलीज एंड जिंजर को भी ऐड करना है। इसके बाद डालूंगी सेंधा नमक, जीरा पाउडर और काली मिर्च पाउडर। आप धनिया पत्ता भी ऐड कर सकते हो, मेरे पास नहीं था तो मैंने नहीं किया। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे गूंद लेना है, ज्यादा गीला नहीं करना वरना बेलने में प्रॉब्लम आएगी। अब छोटे छोटे पेड़े बनाकर इसे बेल लेंगे। इसमें स्टार्च होता है, बेलने में ये फटता भी नहीं है। तवे में घी लगाकर इसे अच्छे से दोनों साइड सेकना है। मेरा पराठा बनकर रेडी हो चुका है, जो बहुत ही टेस्टी और नरम बना था। आप इसे दही या चाय किसी के साथ भी एंजॉय कर सकते हो।